सो दिस इज द थर्ड डे ऑफ मेघालय टूर और अभी हम सब चेरापूंजी में बारिश रुकने का इंतजार करते करते मस्ती कर रहे हैं। आखिर घूमना तो है ही, तो हम सब जिद्दी बनकर इको पार्क गए जहाँ पे हमें कुछ भी नहीं दिखा। नाउ वी हेडेड टू सेवन सिस्टर फॉल्स, इसका लोकल नेम नौसंगथियांग है। नाउ आर वे टू गस टू मौसमाई केव विच इज अ नेचुरल फॉर्मिंग लाइमस्टोन केव, और यहाँ का एनवायरनमेंट इतना क्लॉस्ट्रोफोबिक था कि मैं अंदर गई ही नहीं। ऑन आवर वे बैक वी सॉ अ ब्यूटीफुल वाटरफॉल व्हिच वाज फॉर्म्ड ड्यू टू दिस हेवी रेन, and I must say Meghalaya has cultured immense beauty of waterfalls and greenery all around. Bye bye, take care and thanks for watching, and please do subscribe to my channel.